दोस्तों अभी हम हैं हापुड़ जंक्शन रेलवे स्टेशन पे और दोस्तों हमारी ट्रेन धीरे धीरे इस स्टेशन को स्किप कर रही है। दोस्तों यह रेलवे स्टेशन दिल्ली मुरादाबाद सेक्शन लाइन और मेरठ हापुड़ लाइन पर मौजूद है। दोस्तों यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन है और यहाँ पर कई इंपॉर्टेंट ट्रेनों का भी ठहराव है, उनमें वंदे भारत भी शामिल है। दोस्तों आपको बता दूं कि इस स्टेशन से आपको दिल्ली, मुंबई, प्रयागराज, कानपुर, वाराणसी, पटना, जम्मू इत्यादि बड़े शहरों के लिए भी सीधी सेवाएं आपको मिल जाएंगी। 3 जगह का सिस्टम है, कपूरथला का रहे वैसे रहे। सब स्टेशन पर इनोवेशन का काम चल रहा है, इतने भी सारे के सारे है ना।